मासूम बच्चों की मौत और वजह बना एक कफ सिरप कोल्ड्रिफ। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की मौत के बाद पूरे राज्य में हड़कंप मच गया है। जांच में सामने आया कि इस सिरप में जहर जैसी केमिकल डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ था। पुलिस ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया है। उन पर आरोप है कि उन्होंने वही जहरीली दवा बच्चों को दी। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं और कोल्ड्रिफ सिरप को पूरे प्रदेश में बैन कर दिया गया है। सोचिए, इलाज के नाम पर जहर पिलाया गया। इन बच्चों की मौत सिर्फ हादसा नहीं बल्कि सिस्टम की नाकामी है। सवाल ये है, क्या अब कोई जिम्मेदारी लेगा या ये केस भी बाकी फाइलों की तरह दब जाएगा?